हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब लोग। उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे। आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं बर्ड्स नेम, जिनको हम हिंदी में कहते हैं पक्षियों के नाम। तो चलो आइए करते हैं शुरू। BIRDS बर्ड्स, NAME नेम, बर्ड्स नेम जिनको हम हिंदी में कहते हैं पक्षियों के नाम। इंग्लिश और हिंदी में PEACOCK पिकॉक, पिकॉक माने मोर। PARROT पैरट, पैरट माने तोता। DUCK डक, डक माने बत्तख। HEN हैन, हैन माने मुर्गी। SPARROW स्पैरो, स्पैरो माने गोरैया। CROW क्रो, क्रो माने कौवा। OWL आउल, आउल माने उल्लू। HERON हेरॉन, हेरॉन माने बगुला। CRANE क्रैन, क्रैन माने सारस। PIGEON पिजन, पिजन माने कबूतर। COCK कॉक, कॉक माने मुर्गा। EAGLE एगल, एगल माने चील। CUCKOO कुक्कू, कुक्कू माने कोयल। SWAN सावन, श्रावण माने हंस। BULBUL बुलबुल, बुलबुल माने बुलबुल। KITE काइट, काइट माने चील। BAT बैट, बैट माने चमगादड़। STARLING स्टारलाइन, स्टारलाइन माने मैना। GANDER गैडर, गैडर माने नरहंस। BLACK ब्लैक, DRONGO डैरंगो, ब्लैक डैरंगो, ब्लैक डैरंगो माने कोतवाल। मेरी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मेरी वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।